कामायनी महाकाव्य। इस महाकाव्य की रचना प्रसिद्ध लेखक जयशंकर प्रसाद द्वारा रचित है। हिंदी साहित्य जगत श्री जयशंकर प्रसाद जी को आधुनिक हिंदी का जनक मानती है। इस महाकाव्य में संपूर्ण सृष्टि के विनाश के बाद का प्रकृति की क्या दशा थी, उसका वर्णन बहुत ही सुंदर और सरल शब्दों में हुआ है। आइए सुनते हैं। कामायनी चिंता भाग 1। हिमगिर के उत्तुंग शिखर पर बैठ शिला की शीतल छांव एक पुरुष भीगे नयनों से देख रहा था प्रलय प्रवाह। नीचे जल था, ऊपर हिम था, एक तरल था एक सघन, एक तत्व की ही प्रधानता, कहो उसे जड़ या चेतन। दूर दूर तक विस्तृत था हिम, शब्द उसी के हृदय समान, नीरवता सी शिला चरण से टकराता फिरता पवमान। तरुण तपस्वी सा वह बैठा, साधन करता सुर शमशान, नीचे प्रलय सिंधु लहरों का होता था सकरुण अवसान। उसी तपस्वी से लंबे थे देव नार दो चार खड़े, हुए हिम धवल जैसे पत्थर बनकर ठिठुरे रहे अड़े। अवयत की दृढ़ मांसपेशियां, ऊर्जस्वित था वीर्य अपार, स्फीत सिराएं स्वस्थ रक्त का होता था जिनमें संचार। चिंता कातर बदन हो रहा पौरुष जिसमें ओतप्रोत, उधर उपेक्षामय यौवन का बहता भीतर मधुमय स्रोत। बंधी महावट से नौका थी, सूखे अब में पड़ी रही, पर चला वह जल प्लावन और निकलने लगी मही। निकल रही थी मर्म वेदना करुणा विकल कहानी सी, वहाँ अकेली प्रकृति सुन रही हस्ती सी पहचानी सी। वो चिंता की पहली रेखा अरी विश्व बन की ब्याली, ज्वालामुखी स्फोट के भीषण प्रथम कंप की मतवाली। हे अभाव की चपल बाल के री ललाट की खल खेला, हरी भरी सी दौड़ धूप ओ जल माया की चल रेखा। इस ग्रह कक्षा की हलचल री तरल गरल की लघु लहरी, जरा अमर जीवन की और न कुछ सुनने वाली बहरी। अरी व्याधि की सूत्र धारणी, अरी आधि मधुमय अभिशाप, हृदय मगन के धूम के तुसी, पुण्य सृष्टि में सुंदर पाप। मनन करावेगी तू कितना उस निश्चिंत जाति का जीव, अमर मरेगा क्या तू कितनी गहरी डाल रही है नींव। घिरेगी हृदय लहलहें खेतों पर कर का घन सी, छिपी रहेगी अंतरतम में सबके तू निगूढ़ धन सी। बुद्धि मनीषा मति आशा चिंता है तेरे कितने नाम, अरे पाप है तू जा चल जा यहाँ नहीं कुछ तेरा काम। विस्मृत अवसाद घेर ले नीरवते बस चुप कर दे, चेतनता चल जा जड़ता से आज शून्य मेरा भर दे। चिंता करता हूँ मैं जितनी उस अतीत की उस सुख की, उतनी ही अनंत में बनती जाती रेखाएं दुख की। स्वर्ग के अग्रदूत तुम असफल हुए विलीन हुए, भक्षक या रक्षक जो समझो केवल अपने मीन हुए। अरे आंधियाँ वो बिजली की दिवा रात्रि तेरा नर्तन, उसी वासना की उपासना वह मेरा प्रत्यावर्तन। मणिदीपों के अंधकार में अरे निराशा पूर्ण भविष्य, देवदंभ के महामेघ में सब कुछ ही बन गया हविष्य। अरे अमरता के चमकीले पुतलों तेरे थे जयनाद, कांप रहे हैं आज प्रतिध्वनि बनकर मानो दीप विषाद। प्रकृति रही दुर्जेय पराजित, हम सब थे भूले मद में, भोले थे हाँ तिरते केवल सब विलासिता के नद में। वे सब डूबे डूबा उनका विभव बन गया पारावार, उमड़ रहा था देव सुखों पर सुख जलधि का नाद अपार। वह उन्मुक्त विलास हुआ क्या स्वप्न रहा था छलना थी, देव सृष्टि की सुख विभावरी ताराओं की कलना थी। चलते थे सुरभित अंचल से जीवन के मधुमय निश्वास, कोलाहल में मुखरित होता देव जाति का सुख विश्वास।
सुख केवल सुख का वह संग्रह केंद्रीभूत हुआ इतना, छाया पथ में नव तुषार का सघन मिलन होता जितना। सब कुछ थे स्वायत्त विश्व के बल वैभव आनंद अपार, उत्तेलित लहरों सा होता उस समुद्र का सुख संचार। कीर्ति दीप्ति शोभा थी नचती अरुण किरण सी चारों ओर, सप्त सिंधु के तरल कणों में द्रुम दल में आनंद विभोर। शक्ति रही हाँ शक्ति प्रकृति थी पद तल में विनम्र विश्रांत, कपती धरती उन चरणों से होकर प्रतिदिन ही आक्रांत। स्वयं देव थे हम सब तो फिर क्यों न विसंखल होती सृष्टि, अरे अचानक हुई इसी से कड़ी आपदाओं की वृष्टि। गया सभी कुछ गया मधुरतम सुर बालाओं का श्रृंगार, उषा ज्योत्सना यौवन स्मित मधुप सदिश निश्चिंत विहार। भरी वासना सरिता का वह कैसा था मदमस्त प्रवाह, प्रलय जलधि में संगम जिसका देख हृदय था उठा करा। चिर किशोर वह नित्य विलासी सुरभित जिससे रहा दिगंत, आज तिरोहित हुआ कहाँ वह मधु से पूर्ण अनंत बसंत। कुसुमित कुंजों में वे पुलकित प्रेमालिंगन हुए विलीन, मौन हुई है मूर्छित ताने और न सुन पड़ती अब बीन। अब न कपोलों पर छाई सी पड़ती मुख की सुरभित भाव, भुज सूलों में शिथिल वसन की व्यस्त न होती है अब माप। कंकण कोड़ित रड़ित नूपुर थे हिलते थे छाती पर हाथ, मुखरित था कलरव गीतों में स्वर लय का होता अभिसार। सौरभ से दिगंत पूरित था अंतरिक्ष आलोक अधीर, सब में एक अचेतन गति थी जिसमें पिछड़ा रहे समीर। वह अनंग पीड़ा अनुभव सा अंग भंगियों का नर्तन, मधुकर के मरंद उत्सव सा मदिर भाव से आवर्तन। यदि यह कविता आपको पसंद आई है तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना न भूलें, ताकि हमारी अगली कविता कामायनी महाकाव्य के चिंता सर्ग का भाग 2 शीघ्र आपको प्राप्त हो सके। धन्यवाद।